दोस्तों आज की इस वीडियो में ये वारमेक्स का फैन रूम हीटर है दोस्तों, और इसी को आज ठीक करके दिखाएंगे। और इस यहाँ पर इसका जो मॉडल नंबर है पीछे दिया हुआ है, यहाँ पर मेंशन है दोस्तों। इसमें जो प्रॉब्लम है, जो दिक्कत है, यहाँ से पहले आपको टेस्ट करके दिखाते हैं। यहाँ पर हम इसको सीरीज़ में पावर कनेक्ट करते हैं दोस्तों। तो हमारा ये फ़ैन है दोस्तों, यहाँ पर ऑन करते हैं तो देख रहे हैं दोस्तों काफ़ी तेज़ आवाज़ कर रहा है, और ये आगे हवा भी नहीं दे रहा है दोस्तों। यहाँ पर हवा नहीं आ रही है, इसमें यही प्रॉब्लम और ये दिक्कत है। आज की इस वीडियो में इसी को ठीक करेंगे। अगर आपके फ़ैन में ऐसी प्रॉब्लम आती है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल है दोस्तों, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर पीछे 4 स्क्रू है, तो इसको फटाफट खोलते हैं और खोल के इसका जो कवर है, ढक्कन, ये यहाँ से हटाते हैं। यहाँ से ओहो देख रहे हैं भाई, काफ़ी डस्ट भरा हुआ है, एकदम डस्ट ही डस्ट है दोस्तों। इसके फ़ैन में और इसके मोटर में और इसकी बॉडी में पूरा डस्ट भरा हुआ है दोस्तों। तो ये कहाँ से हवा लगेगा, और काफ़ी ये जो साउंड प्रॉब्लम है, आवाज़ प्रॉब्लम है, यही वजह है दोस्तों। तो इसको खोलते हैं, यहाँ से जो नट हटाएंगे और यहाँ से जो हमारा एलिमेंट है इसको यहाँ से हटा के और इसको ब्रश से साफ़ करेंगे इस तरह से, ओके। और जो हमारा ब्लेड है, यहाँ पर ऊपर एक लॉक होता है, इस लॉक को यहाँ से इस तरह से निकालेंगे, और निकाल के दोस्तों जो हमारा ब्लेड है ऊपर की तरफ आराम से खींचेगा इस तरह से, तो यहाँ से अलग हो जाएगा, ओके। देख रहे हैं दोस्तों काफ़ी डस्ट भरा हुआ है। तो फटाफट इसकी सफाई करते हैं, सफाई करके आपको दिखाते हैं। ये सारे बॉडी को साफ़ कर लेंगे, ओके। और जो हमारा यहाँ पर ब्लेड है इसको भी सफाई अच्छी से कर लेंगे, ओके। और यहाँ पर मोटर है दोस्तों, इसकी सर्विसिंग करेंगे। इसको जो साउंड प्रॉब्लम है इसको भी ठीक करके दिखाते हैं कैसे इसको ठीक करना है। तो मोटर पर यहाँ पर एक नीचे और एक ऊपर, यहाँ पर 2 स्क्रू हैं दोस्तों। ये दोनों स्क्रू को यहाँ से खोल लीजिएगा, ओके। और मोटर के ऊपर ये छोटा सा प्लेट है, यहाँ पर इसको खींचिएगा इस तरह से, तो हमारा जो रूटर है यहाँ से बाहर हो जाएगा। और देख रहे हैं दोस्तों काफ़ी रूटर सूखा हुआ है और इसमें भी डस्ट भरा हुआ है। तो इस रूटर को अच्छी से सफाई कर लेंगे, ब्रश से या कपड़ा से पोंछ के सफाई कर लीजिएगा। और जो हमारा मोटर का कॉइल है यहाँ से हटा लेंगे, और इसके नीचे देख रहे हैं दोस्तों सिर्फ डस्ट ही भरा है। तो यहाँ से इसको ड्राइवर से और ये ब्रश है इससे सफाई कर लेंगे, और सफाई करके आपको दिखाते हैं। तो इस तरह से पूरी अच्छी से सफाई कर लीजिएगा, और इसमें जो डस्ट भरा हुआ है ये डस्ट को सब बाहर कर लीजिएगा, ओके। इस तरह से अच्छी से सफाई कर लीजिएगा। यहाँ पर स्क्रू ड्राइवर से इसको यहाँ से अंदर का जितना डस्ट भरा हुआ है इस तरह से निकाल लीजिएगा, ताकि ये हमारा मोटर अच्छी से चले और अच्छी से हवा दी, ओके, बराबर। और यहाँ पर इसको कपड़े से मार लीजिएगा ताकि हमारा सारा डस्ट साफ़ हो जाए। और यहाँ जो बुश है दोस्तों, ये हमारा मोटर का, ये काफ़ी सूखा हुआ है, तो यहाँ पर ऑयल लगा देंगे इस तरह से ऑयल से तर कर दीजिएगा। और जो हमारा रूटर है इसमें भी बुश है, यहाँ पर छोटी सी, यहाँ पर अच्छी से ऑयल को तर कर दीजिएगा, और सॉफ्ट भी ऑयल लगा दीजिएगा नीचे ऊपर, और इसको घुमा के थोड़ा सा फ्री कर लीजिएगा ताकि ये ऑयल पूरी तरह से सोख ले। और ये बिल्कुल ओके हो गया दोस्तों। अब इस रूटर को यहाँ बैठाएंगे, तो कोयल को पहले यहाँ पर सीधा करके बैठा लीजिएगा इस तरह से। और जो हमारा रूटर है ऊपर से इसको यहाँ पर जो गार्ड पर होता है ये प्लेट, इसको बैठा लीजिएगा बराबर करके, ओके। और ऊपर 2 जो स्क्रू खोले थे दोस्तों, ये दोनों स्क्रू को बारी बारी अच्छी से टाइट कर लीजिएगा, ताकि जो हमारा प्लेट है मोटर की बॉडी में अच्छी से टाइट हो जाए और ये फ्री हो जाए। तो इस तरह से टाइट कर लीजिएगा, ओके। और ये हमारा रूटर है, इसको घुमाएंगे जो सॉफ्टवेयर मोटर का, तो ये हमारा फ्री हो गया, बिल्कुल ओके। और जो हमारा ब्लेड है इसको यहाँ पर आराम से बैठा लीजिएगा, और जितना ज़रूरत है उतना बैठाइएगा, नीचे भी बैठा दीजिएगा तो बॉडी में लड़ेगी। और ऊपर का लॉक यहाँ पर बैठा देंगे, ओके। ये हमारा फ्री हो गया और ठीक हो गया दोस्तों। और यहाँ पर जो हमारा एलिमेंट है इसको यहाँ पर बैठा देंगे, और यहाँ पर जो हमारा बॉडी है आगे की, और जो नेट लगा है दोस्तों यहाँ पर, इसको लगा के और इसको टेस्ट करके आपको दिखाते हैं दोस्तों। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि इसी तरह की वीडियो आपको बराबर मिलती रहे और आपका काम आसानी से बन जाए। यहाँ पे सीरीज़ वाला पावर कनेक्ट करेंगे, फैन ऑन हो गया, देख रहे हैं दोस्तों कोई आवाज़ नहीं, बिल्कुल मस्त रनिंग कर रहा है दोस्तों, ओके। जितना भी साउंड प्रॉब्लम था सब ख़त्म हो गया दोस्तों, ओके। और हवा भी तेज़ हो गई दोस्तों, ये हवा मस्त देने लगा,
दोस्तों इस तरह से अपने फ़ैन एंड रूम हीटर में ऐसी प्रॉब्लम आती है, साउंड प्रॉब्लम है या स्लो प्रॉब्लम है या जाम प्रॉब्लम है, तो इस तरह से ठीक कर लीजिएगा। हमारा एलिमेंट ओके है, ओके, सब कुछ ओके है दोस्तों, बराबर। यहाँ से पावर निकालेंगे और पावर निकाल के इसको फटाफट जो बॉडी है टाइट करके और आपको मेन पावर पे हिट करके इसको दिखाते हैं। ओके, वायर बराबर करके और यहाँ पर बॉडी को बैठा लेंगे, यहाँ मेन पावर पर कनेक्ट करेंगे तो हमारा फ़ैन चलने लगा। ओके, कोई आवाज़ नहीं और हवा भी मस्त दे रहा है। ओके, यहाँ से हीटिंग देंगे और ये दोस्तों गर्म हवा अच्छी देने लगा, डबल हीटिंग देंगे, मस्त काफ़ी अच्छी हवा दे रहा है दोस्तों, गर्म हवा यहाँ पर देख रहे हैं, फर्स्ट क्लास की हवा आ रही है दोस्तों। ओके, वीडियो अच्छी लगी तो प्यारा सा ज़रूर कम कर दीजिए और वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत